फ्रेंड्स, इस वक्त आप हमारे हाथों में देख रहे हैं जन औषधि केंद्र पर मिलने वाली एक कॉम्बिनेशन सिरप, जिसका सबसे प्रमुख इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। ड्राई कफ में इस मेडिसिन का बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा एलर्जिक प्रॉब्लम हो तो उसमें भी काफ़ी अच्छा इस दवा का रिजल्ट मिल जाता है। यहाँ पूरा 100 ml का एक पैक आता है, जिसका प्रिंट रेट है मात्र 25 रुपये, 25 रुपीज़ में ये जो दवा है आपको जन औषधि केंद्र पर उपलब्ध हो जाएगी। बाकी इस मेडिसिन का हमने पूरा वीडियो अपलोड कर दिया है, फ़ायदे नुकसान और डोज के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी है। तो देरी किस बात की, आप अपने इस यूट्यूब चैनल एजू फार्मेसी को सब्सक्राइब करके चेक ज़रूर कर लीजिएगा।